Hello and a very warm welcome. This is Adil Bhat reporting for the News Cradle. And it's a new series in conversation with Adil. It's a talk show. As we say, potential possible. We'll be bringing meaningful and healthy dialogues, conversations to the show from across the walks of life, from Jammu and Kashmir and from the Union of India as well. And today I'm being joined by Aga Sayyid Ruhullah Mehdi, former legislator, minister, Jammu and Kashmir government, and prominent member of Jammu Kashmir National Conference. So many, many congratulations for coming to the show. Many thanks to you, sir, for joining us. Thank you for having me. Very, very thankful. I mean, in this COVID, you accepted an invitation, and we wanted to be physical and face-to-face, but due to COVID, we have to go with the virtual mode. Thank you so much for joining again. I understand. Yes, sir. Thanks again for joining us. Yeah. So I wanted this conversation to be in English, but as we know that Jammu Kashmir and most probably the Kashmir region, we would like to have in Urdu and English as well, as we say, need a persistence on. So are you comfortable in both the languages, sir? Absolutely. Absolutely. Because your opinion matters and we want maximum audience to listen you, and because our viewers wanted to listen your opinion, because you have been very much on the show and very much on the affairs of the state as well. So we want you to be very much good with two languages, sir. Thank you so much. Pleasure. I'll try my best. Shall we start, sir? Please do. Please do. And my first question is that Article 370 or 35A ko agar hum dekhe, डेढ़ साल से ज़ायद हो चुका है. इस डेढ़ साल के वक्त के दौरान एक नेशनल कॉन्फ्रेंस के मेंबर होने के साथ साथ, एक पॉलिटिशियन होने के साथ साथ, एक इतनी बेबाक आवाज रखने वाले आगा रूहुल्ला मेहदी इस चीज को कैसे देखते हैं? Where do we stand with the abrogation and where do we see after 1.5 year has passed away? Where do we stand with it? Do you want me to speak in English for this answer or Urdu? Whichever is possible for you, sir. I think Urdu, hum, agar hum Urdu mein hi karenge to better rahega. Theek hai. Dekhiye, 370 aur 35A. 35A se zyada aham jo hai, wo 370 hai. 35A jo hai, usko hum agar discourse mein zyada na laye. Kyunki jab 370 aapke paas nahi hai, to 35 se bemaane banta hai. 35A as a separate article, it does not exist with separation from 370. So, 370 ke baare mein maine jitna main keh sakta tha, jitna main is baare mein jo mera yakeen hai, jo meri soch hai, maine wo pichle ek ded saal se, jab se hum house detention se hamare saathi aur main release hue, aur jab se bhi internet yahan pe shuru hua aur interaction karne ka jo mauka mila. मैंने सोशल मीडिया पे भी और जर्नलिस्ट हजरात जो आप जैसे दोस्त हैं उनके साथ इंटरेक्शन में भी बारहा ये बात जो है वाज़ह की है. 370 छीनना और जिस तरीके से हमसे छीना गया, गैर आईनी तरीके से, गैर कानूनी तरीके से जो हमसे छीना गया, ये एक आईनी नाइंसाफी नहीं, जुल्म है, ज्यादती है जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ. 370 जो है वो एक इंडियन पार्लियामेंट का, सोवरेन पार्लियामेंट का आपको दिया हुआ एक वादा है, जिस वादे के बुनियाद पे हमने हिंदुस्तान के साथ उस जमाने में इल्हाक किया. इल्हाक की बुनियाद जो है वो कुछ इल्हाक कुछ पैरामीटर्स पे हुआ. इल्हाक जो है वो एब्सोल्यूट नहीं है, वो मल्टी डायमेंशनल है, और उसको जो हासिल किया गया टर्म्स एंड कंडीशंस पे हासिल किया गया. तो मैं डिटेल में नहीं जा रहा हूँ, मैं सिर्फ 370 की तारीखी अहमियत आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ. जब ये इल्हाक जो है ये सिक्योर किया गया, इस पे टर्म्स एंड कंडीशंस दोनों साइड्स ने जो है वो एग्री की, चाहे वो यूनियन ऑफ इंडिया हो या जो इंडिपेंडेंट स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर था. इंस्ट्रूमेंट ऑफ एसोसिएशन, तो उसमें सबसे अहम जो, हाँ, उसमें सबसे अहम जो है वो सोवरन सोवरेन प्रॉमिस जो पार्लियामेंट ने आपको एक्ट के जरिए इनएक्ट करके लॉ बना के कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा बना के कश्मीरियों को, जम्मू कश्मीर के लोगों को अपनी तरफ से अपने हिस्से का वादा जो है वो पूरा करने के लिए आपके सामने एक लॉ दे दिया, जिसके जरिए से कुछ हुकूक, देखिए हम, मैं नहीं कहना चाहूंगा कि स्पेशल स्टेटस,
स्पेशल स्टेटस तब कहला जाएगा जब कश्मीरियों ने ये कहा हो कि ये स्टेटस सिर्फ और सिर्फ हमें मिलना चाहिए, अगर कोई और मांगे उसे ना मिले। कश्मीरियों ने ऐसा कभी नहीं कहा, राइट? एग्जैक्टली, जम्मू कश्मीर के लोगों ने ऐसा कभी नहीं कहा। 1947 से लेके अभी तक जम्मू कश्मीर के लोग सिर्फ अपने स्टेटस के लिए, अपने राइट्स के लिए एक स्टैंड लिए हुए। उन्होंने ऐसा कभी नहीं कहा कि अगर इसी तरह का स्टेटस महाराष्ट्र मांगती है उनको ना दिया जाए, अगर इसी तरह का स्टेटस जो है उत्तर प्रदेश मांगती है उनको ना दिया जाए, गुजरात मांगती है ना दिया जाए। अगर फेडरल स्ट्रक्चर इतना ग्रो होता है हिंदुस्तान में, हर एक स्टेट अपने लिए 370 जैसा कोई अरेंजमेंट चाहता हो, जम्मू कश्मीर के लोग उसके खिलाफ नहीं है। हम सिर्फ अपने अरेंजमेंट के लिए जो है वो उसके लिए बॉर्डर्ड है। तो 370 हमारे राइट्स, हमारी आइडेंटिटी और हमारी रिलेशन विद यूनियन ऑफ इंडिया उसको डिफाइन करता, उसको इनैक्ट करता था। और सबसे अहम बात जो है, मैं नहीं चाहता हूँ ये ज्यादा ये लेंथी हो जाए, सबसे अहम बात ये जो है, हाँ सबसे अहम बात जो है, कॉन्स्टिट्यूशन में जो 370 का आर्टिकल है उसके जो सब क्लॉज है, 370 अभी भी मौजूद है कॉन्स्टिट्यूशन में। उन्होंने 370 हटाया नहीं, उसको चेंज किया, अभी भी मौजूद है। उसके क्लॉज आप देख लीजिए, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया कहता है अगर आपको 370 इन एनी केस हटाना है, उसको ये कहते हैं कि ये टेम्पररी था, चलिए इन्हीं के डिबेट के लिए मैं इन्हीं के इस नुक्ते निगाह से, नजरिया से मैं दो मिनट के लिए इत्तेफाक करता हूँ, चलिए टेम्पररी था। मगर टेम्पररी एक्ट को हटाने के लिए कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया ने क्या कंडीशंस रखी? ऐसे ही नहीं रखा था कि टेम्पररी जो है एक दिन उठा के फेंक दो डस्टबिन में, नहीं। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया आपको कहता है, सब क्लॉज आप देख लीजिए, अगर आपको 370 किसी जमाने में हटाना है तो आपको कंकरेंस लेनी है जम्मू कश्मीर के कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली से, लेजिस्लेटिव असेंबली से नहीं। जो लास्ट टाइम यहाँ पे मौजूद थी वो लेजिस्लेटिव असेंबली, बिल्कुल, जिसको फिर सत्यपाल मलिक साहब ने जो है डिसॉल्व कर दिया था। वो नहीं, वो लेजिस्लेटिव असेंबली हुई जो, जिसमें मैं वही कह रहा हूँ ना, जो एग्जैक्टली जिसको सत्यपाल मलिक ने, हाँ उसको डिसॉल्व कर दिया। पर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली वो है जो 1950s में जिन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन बनाया था, बिल्कुल, और उसके बाद वो, हाँ उसके बाद वो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली खत्म होगी, देन दी लेजिस्लेटिव असेंबली टुक ओवर। द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया सेज कि अगर आपको ये रिमूव करना है तो यू हैव टू टेक द कंकरेंस फ्रॉम द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ऑफ जम्मू कश्मीर विद देयर कंकरेंस विद देयर रिकमेंडेशन, then the parliament of india can discuss and then pass this law. Constituent assembly to chhod dijiye, yahan legislative assembly se bhi nahi pucha gaya, yahan kisi kisi ki assembly se nahi pucha gaya. Aapka ek mulazim, governor ek mulazim hota hai home ministry ka, har ek state wo home ministry ka representative hota hai, wo state president ka, president appointee hota hai, nahi hota na? Absolutely. हाँ वो एक टेक्निकल, फिर वो टर्मिनोलॉजी है कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का अपॉइंटी होता है, बट टेक्निकली वो जो है होम मिनिस्टर ऑफ इंडिया जो है उसको यहाँ पे अपॉइंट करते हैं विद द कंकरेंस ऑफ विद हाँ ऑफ प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। बट व्हाट आई मीन टू से इज कि वो यूनियन गवर्नमेंट का मुलाजिम होता है, रिप्रेजेंटेटिव होता है हर एक स्टेट, स्टेट का रिप्रेजेंटेटिव नहीं होता है। मैं आपसे सवाल पूछता हूँ, आप इसी रियासत के बाशिंदे हैं, क्या अभी के लेफ्टिनेंट गवर्नर या उस जमाने के गवर्नर, क्या आपने इनको इलेक्ट किया है? क्या ये आपकी इलेक्शन से आपका फैसला ले रहे हैं? नहीं, ये प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, होम मिनिस्ट्री ऑफ इंडिया का अपॉइंटी है यहाँ पे। हाउ कैन ही डिसाइड योर फेट एंड हाउ कैन ही एक्ट एज अ रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द पीपल ऑफ जम्मू एंड कश्मीर इन प्लेस ऑफ a elected constituent assembly? Forget about the constituent assembly, inko pehle constituent assembly bulani thi, fir concurrence leni thi. Chaliye main manta hu ki constituent assembly na bulate, kam se kam legislative assembly se concurrence lete, ek aadmi representative government of india ka legislative assembly bilkul legality jo hai itna bada masla hai, legality follow nahi kari gayi, that is because wo mana logo ne ki legal way se nahi hua. मेरा दूसरा सवाल आपसे ये है कि आपने अक्रॉस द पार्टी लाइन से हटकर बात करी है, मैं आपका बडगाम कन्वेंशन सुन रहा था, आपके कन्वेंशन में आपने बोला, आपने कहा कि नेशनल कॉन्फ्रेंस लोगों की जमात, इसको लोगों ने बनाया है, इस जमात से लोग निकले हैं, उन्होंने जमातें बनाई है, लेकिन नेशनल कॉन्फ्रेंस वाहिद वो जमात है, सबसे ओल्डेस्ट पार्टी है जिसको लोगों ने बनाया है। और कहीं ना कहीं आपको नहीं लगता कि जम्मू कश्मीर को जो अगर हम तहरीक चलानी थी
370 या 35 ए को लेकर, मनसुखी को लेकर, कहीं ना कहीं आपकी पार्टी सबसे ज्यादा पावर में रही है और आपकी पार्टी ही लास्ट में फेल कर गई उस तहरीक को बढ़ाने में, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर आप बंद थे, आप इन जेल थे सारे, मतलब मोस्ट एक्सट्रीम मिनिस्टर ऑफ द यू आर आल्सो इन डिटेंशन एज वेल, बट कहीं ना कहीं आप फेल कर गए आपकी पार्टी में, बिलखसूस कहूं आपकी पार्टी, आपको नहीं लगता कि फेल कर गई? देखिए, अगर आप मुझे पॉलिटिकल आर्गुमेंट्स में खींचना चाहते हैं तो बहुत सारे एक्सक्यूजेस, बहुत सारे रीजंस वहां से भी आएंगे, फिर मैं सियासी नुक्ते नजरिए से यहां से काउंटर पॉइंट दूंगा। मैं नहीं चाहता हूं कि 2019 के बाद हम अपनी गलतियों को पाले, क्योंकि मेरे माजी में मुझसे वो गलती हुई है, इसलिए अब मुझसे वो गलती हुई है, मुझे वही गलती पालनी है। मैं नहीं चाहता हूं मैं अपनी गलती को पालू, मैं चाहता हूं अपनी गलती से सीखूं और फ्यूचर के लिए हम कोर्स करेक्शन करें। और सिर्फ मैं एक दो बातें आपसे कहूंगा इतना कि देखिए, नेशनल कॉन्फ्रेंस बेशक पावर में रही है, मगर ये जो यहाँ पे एक मिथ है which is taken for granted, ऐसा भी नहीं है कि नेशनल कॉन्फ्रेंस मेजॉरिटी ऑफ द टाइम पावर में रही है। आप 1947 से लेके 2019 कहीं इल्जाम ये भी आप पे है कि आप, मतलब लोग कहते हैं कि आपके मतलब उमर साहब मंत्री रहे हैं सरकार में, अटल जी की सरकार में, he was MOS of external affairs as well. बिल्कुल। मैं इस डिबेट में जाना ही नहीं चाहता हूं। मैं सिर्फ आपके इस बात का जवाब दे रहा हूं कि नेशनल कॉन्फ्रेंस अगर आप 1947 से लेके देखे अभी तक 2019 तक देखे, मेजॉरिटी ऑफ द टाइम जो है गैर नेशनल कॉन्फ्रेंस हुकूमत यहाँ पे रही है, नेशनल कॉन्फ्रेंस की हुकूमत बहुत कम रही है यहाँ पे। इन 70 सालों में शायद मेरे ख्याल से 24 साल तक नेशनल कॉन्फ्रेंस की हुकूमत रही है। पर फिर भी मैं इस वक्त किसी पार्टी को रिप्रेजेंट नहीं करना चाहता हूँ, मैं किसी पार्टी के लिए ना सफाई देना चाहता हूँ ना किसी पार्टी के लिए जो है, आई डोंट वॉन्ट टू बी एन एडवोकेट। मैं पिछले साल से सिर्फ इतना कह रहा हूँ, देखिए जो हम पे आप बीती है ना इस वक्त, ये इसके जो नतीज जो है ना वो उन पे नहीं, ये कह के नहीं गुजरेगी, इसके नतीज नहीं आएंगे कि आप नेशनल कॉन्फ्रेंस से वाबस्ता है, आप PDP से वाबस्ता है, आप कांग्रेस से वाबस्ता है, आप हुरियत से वाबस्ता है, आप किस चीज से वाबस्ता है। इसके जो रिपरकशंस है, इसके जो नतीज है ना, वो कश्मीरियों पे है, हर एक कश्मीरी पे है, हर एक की गलतियां हुई है। आखिर में उसने फेल किया, इसने फेल किया, हम सब ने एक दूसरे को फेल किया। मैं फिर आर्गुमेंट में आऊंगा, फिर बीजेपी के साथ यहाँ पे गवर्नमेंट बननी नहीं चाहिए थी, अगर बीजेपी के साथ मिलकर यहाँ पे गवर्नमेंट बनती नहीं ये सब होता नहीं। नेशनल कॉन्फ्रेंस ने उस वक्त 2014 में अनकंडीशनल सपोर्ट ऑफर किया PDP को, इतना भी कहा कि हम मिनिस्ट्री नहीं मांगेंगे, आप गवर्नमेंट करो, हम आउटसाइड सपोर्ट करेंगे, मगर बीजेपी के साथ आप गवर्नमेंट बनाएंगे। मगर मैं हाँ, Absolutely. तो अगर यही करना है, अगर वही सियासत करनी है कि तुमने किया, उसने किया, मैंने किया, तो मैं ये कहूंगा कि इस सब की जो बुनियाद है वो 2014 में रखी गई। मगर मैं नहीं चाहता हूं कि महबूबा मुफ्ती जी भी उसी गलती में फंसे, मैं उनको उस गलती में फंसाऊं, नेशनल कॉन्फ्रेंस को उस गलती में फंसाऊं, क्योंकि आपने वो गलती की है, तुम अब कुछ नहीं कर सकते हो, तुम्हारी वजह से हुआ। नहीं, मैं चाहता हूँ महबूबा मुफ्ती जी भी, नेशनल कॉन्फ्रेंस भी, अगर कांग्रेस से जुड़े हुए लोग जो जम्मू कश्मीर के हुकूक के लिए जिनके पास दर्द है, जो कश्मीरी है, जम्मू के बाशिंदे है, अगर वो गलती से सीख के अपना फ्यूचर मतलब जम्मू कश्मीर के लोगों का फ्यूचर बचाना चाहते हैं, सुधारना चाहते हैं, तो हमें इस वक्त लड़ना पड़ेगा। और जब मैं कहता हूँ लड़ना, मैं नहीं कहता हूँ कि हमें खुदा ना खासा कोई वायलेंट होना है, हमें खुदा ना खासा कोई ऐसा रास्ता इख्तियार करना है जो वायलेंट है। पीसफुल डेमोक्रेटिक, आपके पास बहुत सारे रास्ते जिनसे आप लड़ सकते हैं, अपने हुकूक के लिए लड़ सकते हैं। और मैं देता रहता हूँ ये एग्जांपल, देखता रहता हूँ, आप फार्मर्स की तरफ देख लीजिए कैसे सिविलाइज तरीके से अपने लिए लड़ रहे हैं। तो हम सबको, इट डजंट मैटर कोई पॉलिटिशियन है, कोई लॉयर है, कोई बिजनेसमैन है, कोई मुलाजिम है, मैं इतना तक कहता हूँ, मेरा तो गिला यहाँ के मुलाजिमों से भी है, मुलाजिमों से मेरी मुराद ऑफिसर हजरात जो है, उनको भी कहीं ना कहीं ये सोचना चाहिए कि हमें अपने इस ऑफिस के बदले या इस पोजीशन के बदले हमें अपनी आने वाली जनरेशन के लिए सोचना, इस शख्सियत को कैसे वापस जिंदा करें, सबको इसमें नेशनल कॉन्फ्रेंस का, हाँ
हाँ, इसमें नेशनल कॉन्फ्रेंस का बहुत बड़ा रोल है. वही मेरा पिछली बार आर्ग्यूमेंट था जब मैं पिछली बार वो स्पीच दे रहा था जिसका आपने यस बड़गाम कन्वेंशन में जिसका आपने हवाला दिया. तो मेरा आर्ग्यूमेंट तब वही था क्योंकि मैं अपने पार्टी वर्कर्स के साथ, मेरे कोलीग्स भी थे वहां पे पार्टी के, वो बैठे हुए थे, पार्टी वर्कर्स के सामने बैठा था. मेरा पॉइंट ऑफ आर्ग्यूमेंट यही था कि नेशनल कॉन्फ्रेंस देखिए हमसे गलतियां हुई है और क्योंकि इंसान है होती रहती है इंसान से गलती है, मगर कोई एक वक्त ऐसा आता है कि जब हमें सच्ची में we need to, I mean, reflect upon things. हमें रुक के सोचना पड़ता है कि क्या हमें कोई कोर्स करेक्शन करने की जरूरत तो नहीं है, क्या यहाँ पे हमारे किसी ऐसे तरीके की जरूरत नहीं है जिससे हम अपना फ्यूचर बचा सकते, यानी हमारे आने वाले जनरेशन का फ्यूचर बचा सकते. मेरे कहने का मतलब यही था क्योंकि नेशनल कॉन्फ्रेंस जो है इसका वजूद ही आया हुआ है एक तहरीक से. ये जम्मू कश्मीर की के तशखुस के लिए, इनके हुकूक के लिए जो जिद्दोजहद लड़ी गई उसी से पैदा हुई एक जमात है, वही एक तहरीक है. तो यू नीड टू गो बैक टू योर रूट्स, यू नीड टू आइडेंटिफाई योर सेल्फ फ्रॉम व्हाट यू हैव रिजन फ्रॉम. इस वक्त उस नेशनल कॉन्फ्रेंस की जरूरत है, इस वक्त इस नेशनल कॉन्फ्रेंस की जरूरत नहीं है जो जिसके एम्स ये हो कि हमें मिनिस्टर बनना है, हमें गवर्नमेंट बनानी है, हमें सेक्रेटेरिएट में जाना है, हमें काउंसिल बनाना है, हमें पंचायतें बनानी है, हमें म्युनिसिपैलिटीज बनानी है. इस वक्त उस नेशनल कॉन्फ्रेंस की इसी को लेकर मेरा सवाल है कि उमर साहब ने कहा था कि आई विल नॉट कंटेस्ट, मैं तब तक चुनाव नहीं लड़ूंगा, मैं इंतखाबात नहीं लड़ूंगा जब तक कि हमारी जो रेस्टोरेशन ऑफ आर्टिकल 370 35 ए की वापसी नहीं होती है. लेकिन इस बीच पीएचडीडी बना, उसने अलायंस लड़ा और कहीं ना कहीं आपको नहीं लगता कि जो दौड़ चल रही थी, जो कहीं ना कहीं एक आवाज बन रही थी सिंगल हैंडली, जो एक सिंगल वॉइस बन रही थी, कहीं ना कहीं इस अलायंस ने, या अगर हम एमपीज की बात करें, नेशनल कॉन्फ्रेंस के तीन एमपीज हैं, मसूदी साहब है, अकबर लोन साहब हैं, डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला खुद है जिन्होंने आपको सियासत में लाया है, तो आपको लगता कि इस सारे ने कहीं ना कहीं सिस्टम को वीक कर दिया? बिकॉज कहीं ना कहीं नेशनल कॉन्फ्रेंस ही मेन है. अगर हम पीएचडीडी देखें, वहां भी उनके ज्यादा मेंबर्स थे, उन्होंने ज्यादा कंटेस्ट किया, कैंडिडेट्स उनके ज्यादा थे, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी नेशनल कॉन्फ्रेंस के हैं. क्या तब के लिए नेशनल कॉन्फ्रेंस को, उनके एमपीज को, अगर हम दिल्ली से ही चले, फारूक अब्दुल्ला साहब अपने एमपीज के साथ रिजाइन करते, एक प्रोटेस्ट कॉल चली जाती, नंबर वन. नंबर सेकंड, आप अलायंस यहां नहीं करते, आप नहीं लड़ते, आपने लोकल बॉडीज के इलेक्शन लड़े, नंबर टू. और कहीं ना कहीं आपने रेस्टोरेशन ऑफ आर्टिकल 370 से हटकर आपने रेस्टोरेशन ऑफ स्टेटहुड की बात करी. ये तीन चीजें जो मुख्य, अगर मेन बातें इनको कहे, इन्होंने ही मतलब खुद में ही आप कंट्रोवर्शियल बन गए. मैंने कुछ और कहा और बाहर कुछ और बाहर अंदर कुछ और कहा, तो आपको लगता कि ये तीन चीजें खुद ही एक कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट है? देखिए, आप मुझसे ऐसे सवाल पूछे कि एज इफ आई रिप्रेजेंट, या मैं उस पॉइंट ऑफ व्यू को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ जो इस वक्त हो रहा है 2019 से लेके अभी तक. मैं, जैसा कि आपने कहा, मैं खुद इस बात से मुत्तफिक नहीं हूँ और मेरी कुछ ऑब्जर्वेशंस रिजर्वेशंस है जो अभी तक हो रहा है, जो हुआ. इसी वजह से मैंने खुद जो है रिजाइन किया फ्रॉम द पोस्ट ऑफ चीफ स्पोक्सपर्सन, राइट? क्योंकि जो, हाँ, जो ये हो रहा है मैं इसको रिप्रेजेंट नहीं कर सकता हूँ. बिल्कुल नहीं, मैं आपसे आई एम नॉट इन लाइन, मैं जो चाहता था वो सबके सामने है, मैं वो फिर से नहीं दोहराऊंगा, और जो हो रहा है वो उसके बरक्स है. मैं खुद इस चीज के साथ मुत्तफिक नहीं हूँ. मैं चाहता था पीएचडी जैसा कुछ आ जाए, मैं तो इसी के लिए लड़ रहा था, कोशिश कर रहा था, मगर पीएचडी की एम ही बदल गई, मकसद ही बदल गया, उसने बिल्कुल नुकसान किया जो नहीं होना चाहिए था. मैंने तब भी कहा कि पीएचडी जिस ट्रैप में पड़ी जब ये इलेक्शंस अनाउंस किए गए, इस ट्रैप में नहीं पड़ना चाहिए था. मैंने तो ये बात परसों कन्वेंशन में कलीग्स के सामने कही. अब अगर मैं एमपी होता, शायद इट्स हाइपोथेटिकल, अगर मैं एमपी होता मैं डेफिनेटली रिजाइन करता. सिर्फ रिजाइन नहीं, जो वहां पे हमारे जितने भी एमपीज थे वहां पे, जो उन्होंने वहां पे किया वो दैट वाज नॉट सेटिस्फैक्टरी. मैं समझता हूँ उनके पास इतना वोटिंग पावर नहीं था, उनके दो तीन वोट्स थे, उससे बदलने वाला कुछ नहीं था, वहां से ब्रूट मेजोरिटी थी. मगर एज अ रिप्रेजेंटेशन, टू रिप्रेजेंट द सेंटिमेंट द वे इट वाज नॉट रिप्रेजेंटेड,
I was not satisfied with that. अगर मैं होता मैं resign किया होता कब का और मैंने वैसे represent नहीं किया होता जैसे misrepresent हुआ या under represent हुआ तो मैं खुद इन चीजों के साथ मुत्तफिक नहीं हूँ जैसे ये सब डिस्कोर्स हो रहा है हर एक पॉलिटिशियन ने जैसे यहाँ पे बशमूल मेरी अपनी पार्टी नेशनल कॉन्फ्रेंस जैसे ये एक नैरेटिव जिसको डेवलप करना था जिसको बनाना था जो डिस्कोर्स बनाना था पोस्ट एब्रोगेशन ऑफ 370 वैसा नहीं हुआ उसके बरक्स हुआ ये फिर दे केम शॉर्ट दे फेल शॉर्ट और इनके सामने पंचायतें रखी गई They fell to the trap. इनके सामने DDCs रखी गई. They fell to the trap. हमारे सामने जो challenge है ना, वो किसी भी पंचायत से, किसी भी local body से, municipality से, किसी भी I will go to the extent किसी भी assembly से भी बहुत बड़ा है. इनके सामने assembly, पंचायतें वगैरह ये कुछ नहीं है. हमारे सामने challenge बहुत बड़ा है. So I agree with you. जो discourse होना चाहिए था, वो नहीं हुआ. वो नहीं हो रहा है यही तो मेरी जो है नाराजगी आप कहिए या जो भी कहिए इसीलिए तो मैं जो बात कर रहा हूँ वो बात कर रहा हूँ मेरा अगला सवाल है कि आप खुद एक मतलब मिनिस्टर रहे हैं आप सरकार में रहे हैं बीजेपी का ये कहना है कि मतलब डेवलपमेंट नहीं होती थी अगर हम देखिए इसको एक तो स्टेट आपने मतलब आर्टिकल 370 आपने छीन लिया जो हमारा एसेशन था यूनियन ऑफ इंडिया के साथ उसके बाद आपने स्टेट को यूपी में कन्वर्ट कर दिया लद्दाख इज नाउ विदाउट लेजिस्लेशन एंड जम्मू कश्मीर इज विद लेजिस्लेशन लेकिन आपको मतलब एक मिनिस्टर होने के नाते आपने पूरा सरकारी तंत्र देखा है सरकार की जो कामकाज होते हैं क्या आपको लगता है कि कहीं ना कहीं लद्दाख को अलग रखा जाता था डेवलपमेंट की पर्सपेक्टिव से क्योंकि एक मिथ बना हुआ है अगर आप और आप जैसे दोस्त जो है ना इसके लिए मैं नहीं कहूंगा काउंटर करने के लिए बल्कि एक बैलेंस्ड और न्यूट्रल एक व्यू पॉइंट देने हकीकत फैक्ट चेक करने के लिए अगर आप कभी एक सर्वे करते ना लद्दाख जाके जम्मू जाके और मुझे लगता आप इससे इत्तेफाक करेंगे जो इंसर्जेंसी रही ना यहाँ पे 88-89 से लेके जो इंसर्जेंसी अभी भी चल रही है और 90s में और 90s के बाद बहुत ज्यादा उस वक्त उरूज पे थी मैं नहीं कहूंगा कि वो नाजायज फायदा उठाया उन रीजन से बट नेचुरली वो होना ही था एक नेचुरल मैं नहीं कहूंगा फायदा बट एक बेनिफिट मिला लद्दाख को भी जम्मू को भी डेवलपमेंट के हवाले से और मुख्तलिफ सेक्टर्स के हवाले से आप देखिए आजाद साहब क्लैरिफाइड कश्मीर सभा की जम्मू कश्मीर और उन्होंने गुजरात का कंपैरिजन किया शायद आपने वो स्पीच उनकी देखी वो राज्यसभा मैं यहां पे आने वाला था हाँ मैं यहां पे आने वाला था आप ले करगिल जाइए कितना डेवलप हुआ है कंपेयर टू श्रीनगर अदर पार्ट्स ऑफ कश्मीर आप जम्मू देखिए यू विल फाइंड जम्मू बेटर एंड दैट शुड बी जम्मू शुड बी डेवलप मैं उसके अगेंस्ट नहीं हूं मगर ये कहना कि जम्मू वाज लेस डेवलप्ड एंड लद्दाख वाज इग्नोर्ड ये सरासर झूठ है इसका हकीकत इस फैक्ट चेक ये है अगर आप करना चाहे टूरिज्म में भी लद्दाख ने इन हालात का जो कश्मीर में हालात है इसका फायदा उठाया और लद्दाख में बूस्ट हुआ टूरिज्म बूस्ट हुआ डेवलपमेंट का फायदा जम्मू ने भी उठाया और लद्दाख ने भी उठाया और वन मोर थिंग जैसा कि आपने कहा आजाद साहब ने उस वक्त गुजरात के बारे में बताया सिर्फ गुजरात नहीं आप कोई भी इंडेक्स ले लीजिए नहीं मैं कंपैरिजन की बात क्योंकि प्रधानमंत्री जो वजीराजम आते हैं वो गुजरात से ही आते हैं मैं वही कह रहा हूं गुजरात मॉडल को जो है हां बिल्कुल एग्जैक्टली एग्जैक्टली हेल्थ केयर का एजुकेशन सेक्टर का आप मल्टीपल जितने भी पैरामीटर्स होते हैं ना जिससे आप डेवलपमेंट ऑफ अ स्टेट जो है उसको गॉज कर सकते हैं आप इंडेक्सेस उठा लीजिए 2019 से पहले के सारे इंडेक्स You will find Jammu and Kashmir, state of Jammu and Kashmir, among the best 5-7 states of India. बहुत सारे indexes में और बहुत सारे indexes में you will find Jammu and Kashmir doing better than Gujarat. Gujarat तो it's a myth, ये तो हवा है. ये Gujarat एक कोई developmental model है ही नहीं. Gujarat is nowhere close to Jammu and Kashmir. अगर आप indexes उठा लिया. और हम एक वक्त क्योंकि और हम एक model without any model हमने कहा होता कुछ Without any model, हमने इतना कुछ, I think, disturbed state रही है, जम्मू कश्मीर is a much disturbed state, उसके बावजूद हमने without model काम किया। और एक important thing, जो यहाँ पे सबसे बड़े झूठ बताए गए abrogation के दौरान and illegal abrogation के दौरान, कि यहाँ पे gender जो है inequality थी education में, rights में वगैरह में, मैं आपसे दो तीन examples दूंगा।
نہ صرف ڈیولپمنٹ میں بلکہ لیجسلیشن میں، لا میکنگ میں جموں اینڈ کشمیر ہیز بین دی پائنیئر آف سرٹن لاز. رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ بالکل ہندوستان میں سب سے پہلے جموں اینڈ کشمیر میں کنسیو کیا گیا اور انیکٹ کیا گیا. یہ دس لا ہیز بین پائلٹڈ بائی دی اسٹیٹ آف جموں اینڈ کشمیر. رائٹ ٹو پبلک سروس گارنٹی ایکٹ یہ جموں کشمیر کا دیا ہوا ہے. آپ کے پاس لوکپال بل پہ کتنی لڑائی ہوئی اور کتنا بڑا ایک ایشو بنا ہے نا. اس سے پہلے کا آپ دیکھ لیجیے جموں کشمیر میں اکاؤنٹبلٹی ایکٹ ہے آپ کے پاس وچ از اکوالنٹ ٹو لوکپال ایکٹ. یہ کوئی بولتا نہیں ہے. اینڈ رائٹ ٹو ایجوکیشن. Right to education is very recent in the rest of India. بالکل. And it is decades old in the state of Jammu and Kashmir. Decades old. یہاں پہ rights to education Jammu and Kashmir Assembly نے کب کا enact کیا ہوا تھا and law بنایا ہوا تھا. So Jammu and Kashmir was one of the pioneer states in terms of law making, legislation showing private investment کو کہیں نہ کہیں بی جے پی کا یہ بھی تھا development کو clause دیکھے نا جب آرٹیکل 370 اور 35A کو منسوخ کیا گیا کہ development آئے گی وکاس ہوگا ترقی ہوگی private players آئیں گے. جی اس چیز کو آپ کیسے دیکھتے ہو کیونکہ کافی اگر ہم نارتھ ایسٹرن اسٹیٹس کی بات کریں وہاں پرمٹ لینا پڑتا ہے ان آندھرا پردیش ان اروناچل پردیش یا باقی اسٹیٹس میں کہیں نہ کہیں ڈفرنٹ لاز ہیں ایک انر لائن پرمٹ ہوتی ہے تو لیکن انویسٹمنٹ کو لے کر ایک کافی ڈبیٹ کیا گیا کہ وکاس ہوگا جابس آئیں گی ٹوریزم بڑھے گا بزنس آئے گا ایک بالکل ایک ماڈل کریٹ کیا گیا ڈیولپمنٹل ماڈل اگر میں اس کو کریکٹ ٹرم نہ دوں ڈیولپمنٹل ماڈل کریٹ کیا گیا لیکن تب سے لے کے اب تک آپ کے حساب سے کیونکہ آپ منسٹر رہ چکے ہیں سر آپ پالیسی میکنگ میں رہے ہیں ڈیسیجن میکنگ میں رہے ہیں سرکار میں بھلے تب حالت کچھ اور تھی اب کچھ اور ہے لیکن آپ کو کہیں نہ کہیں اس چیز کو کیسے دیکھو گے آپ کے ڈیولپمنٹ کا جو ماڈل انہوں نے پیش کیا پوری دنیا کے سامنے کہ اگر ہمیں یہاں سے اس کو یہاں لے رہے ہیں فلانی جگہ سے اس کو فلانی جگہ لے رہے ہیں اس لائن سے اس کو یہاں لائن دے رہے اس لیے لائن دے رہے ہیں. آپ کو پتا ہے اس ایبروگیشن میں سب سے انفارچونیٹ بات کیا ہے. اس میں سب سے انفارچونیٹ بات یہ ہے کہ اس ایبروگیشن کو جسٹیفائی کرنے کے لیے ون سائیڈڈ نیریٹو چلایا گیا اور وہ بھی صرف جھوٹ پہ چلایا گیا. صرف اور صرف جھوٹ کا نیریٹو چلایا گیا اور ون سائیڈڈ دوسرے سائڈ کا نیریٹو چلانے ہی نہیں دیا گیا. دیکھیے 370 ہٹانے سے پہلے کوئی اسمبلی میں ڈیبیٹ ہوا نہیں, کوئی اسمبلی بلائی گئی نہیں, کوئی پارلیمنٹ میں ڈیبیٹ ہوا نہیں. اس کے بعد ایک سال تک آپ کے فون بند تھے, کمیونیکیشن, تو اس سائڈ کا نیریٹو کبھی چلانے ہی نہیں دیا گیا اور ایک سائڈ کا نیریٹو فورس کیا گیا اور وہ بھی صرف جھوٹ پہ. صرف میں دو ایگزامپلز دوں گا, آپ مجھے بتائیے. ٹھیک ہے, یہ کہتے ہیں کہ 370 رکاوٹ تھی پرائیویٹ انویسٹمنٹ میں. ٹھیک ہے, 370 جموں اینڈ کشمیر میں تھا یہ لا, باقی اسٹیٹس میں تو 370 نہیں ہے. وہاں پہ پرائیویٹ انویسٹمنٹ کیوں نہیں جاتی ہے؟ اب یو پی میں پرائیویٹ انویسٹمنٹ کیوں نہیں جاتی ہے؟ مدھیہ پردیش میں پرائیویٹ انویسٹمنٹ کیوں نہیں جاتی ہے؟ بہار میں پرائیویٹ انویسٹمنٹ کیوں نہیں جاتی ہے؟ تو یہ رکاوٹ وہاں پہ کیوں ہے؟ یہ مِتھ ہے. 370 کبھی بھی پرائیویٹ انویسٹمنٹ کے لیے رکاوٹ نہیں تھی. 370 آپ کوئی یہاں پہ کوئی بھی پرائیویٹ پارٹی انویسٹ کرنا چاہتی ہو یا چاہتی تھی, ان کو 99 ایئرس لیز جو ہے ان کو دیا جاتا تھا, اس کے لیے ان کو فیسلیٹیٹ کیا جاتا تھا. اور اگر آپ اس پہ پھر سے ایک فیکٹ چیک کریں نا, آپ اور آپ جیسے دوست فیکٹ چیک کریں نا, گورنمنٹ آف انڈیا کے انڈسٹریز ڈپارٹمنٹ سے بھی اور جموں اینڈ کشمیر کے انڈسٹریز ڈپارٹمنٹ سے بھی ریکارڈز نکالے. 89 تک جموں اینڈ کشمیر واز ون آف دی ہبز آف پرائیویٹ انویسٹمنٹ ان دی انٹائر نیشن. پرائیویٹ انویسٹمنٹ یہاں پہ فارماسیوٹیکلس میں بھی تھی, مینوفیکچرنگ میں تھی اور ٹوریزم میں بھی. یہاں پہ ہزاروں قسم کے آپ کو پرائیویٹ انویسٹمنٹس ملتی جو یہاں پہ مینوفیکچرنگ بھی کرتی تھی, ہاسپٹیلٹی ڈپارٹمنٹ میں, سیکٹر میں, ٹوریزم سیکٹر میں. پرائیویٹ انویسٹمنٹ کے لیے رکاوٹ 370 نہیں, یہاں کے حالات تھے. یہاں پہ جو انسرجنسی, بالکل 1989 سے جو یہاں پہ انسرجنسی چل رہی ہے, جو حالات ہے یہاں پہ, یہ رکاوٹ ہے پرائیویٹ. ان حالات میں یہاں پہ کوئی انویسٹمنٹ نہیں کرنا چاہے گا, نہیں کرنا. جب تک انسرجنسی یہاں پہ نہیں تھی تب تک یہاں پہ پرائیویٹ پلیئرز آ کے کام کرتے تھے. پھر ہم اس کو ایسے دیکھیں کہ ایٹموسفیئر پیسفل نہیں تھا, سٹیبلٹی نہیں تھی, پیسفل سٹیبلٹی نہیں تھی. ایبسولوٹلی
Absolutely. Absence of this is the actual word. Peaceful stability ke karan was the biggest halt. Ki sabse badi rukawat thi ki yahan private players aate. Bilkul, bilkul. हमने बार बार यही कहा है. अगर आप स्टेटमेंट्स निकाले, इवन मैं उमर साहब के बारे में भी कहूंगा, जब वो चीफ मिनिस्टर थे, उन्होंने सोनिया गांधी का यहाँ पे उस वक्त मनमोहन सिंह जी भी थे जो प्राइम मिनिस्टर थे, उनका यहाँ पे दौरा हुआ, डेट मुझे याद नहीं, उन्होंने ये कहा, उनको स्पीच में कहा, ये फाइनेंशियल इशू नहीं है, ये कमर्शियल इशू नहीं है, ये पैसों का इशू नहीं है कुछ भी का, ये पॉलिटिकल इशू है. आप कितने भी यहाँ पे पैसे दे दीजिए, ये पैसे देने से ये मसला हल नहीं होगा. यहाँ पे इन्वेस्टमेंट की प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ पे चूंकि पीस नहीं है, एटमॉस्फेयर नहीं है, इसलिए ये यहाँ पे जो है कंड्यूसिव एटमॉस्फेयर नहीं है चीजों को रन करने के लिए. हाँ, पॉलिटिकल इशू को एड्रेस कीजिए. जब आप पॉलिटिकल इशू को एड्रेस करेंगे, पीस यहाँ पे वापस आएगा, तो यहाँ पे कॉमर्स भी बूस्ट होगा, यहाँ पे काम भी शुरू हो जाएगा. ये कमर्शियल इशू नहीं है, फाइनेंशियल इशू नहीं है, पीस, ये पॉलिटिकल इशू है. तो ये जो झूठ है ना, ये जो कहा जा रहा है, 370 ना रुकावट थी, ना रुकावट है, ना रुकावट हो सकती थी 370 से पहले, 1989 से पहले यहाँ पे प्राइवेट इन्वेस्टमेंट आती थी. इंसर्जेंसी के दौरान, इन हालात के भी दौरान, जितने भी प्राइवेट, आप कौन सा, आप मुझे बताइए, आप कौन सा सेलुलर नेटवर्क यूज करते हैं? जियो. मैं आपसे, आदिल भाई आपसे सवाल पूछ रहा हूँ, आप कौन सा सेलुलर? जियो का सर. मुझे लास्ट आई चेक, ये किसी कश्मीरी का नहीं है? बिल्कुल, ये मुकेश अंबानी साहब के नेटवर्क है. एंड लास्ट आई चेक, ये आर्टिकल 370 के हटने के बाद नहीं आया, उससे पहले आया था? बिल्कुल, मेरी आई एम यूजिंग दिस फ्रॉम 2016 ऑनवर्ड्स. This is one simple example. Yes. 370 ke hatne se pehle bhi yahan pe I am using this from, and there was an, then 2016 was a turmoil year as well. Aur us is beech mein hi maine sim layi hai. So in that atmosphere as well, I got the sim. Chaliye, last so, question, but not the least. But this not is the a least, this is a ready made. Yes. Bilkul. Last question, sir, to you. Is sare halat ko dekhkar Aga Rohullah Mehdi ne एक लाइन खींची है कि मैं जी इसके साथ स्टैंड करता हूं. अगर हम बाकी पार्टीज को, मैं यहां डिस्कस नहीं करूं, नेशनल कॉन्फ्रेंस कांग्रेस की क्या लाइन है या पीडीपी की क्या लाइन है, खैर अलग बात. आप क्या करेंगे, व्हाट यू विल बी डूइंग, लाइक आप क्या करेंगे अगर आपको एक नौजवान देख रहा है, वो कहता है कि मैं आर्टिकल 370 या 35 ए को मैं वापस लाऊंगा, आगा रहुल्ला मेहदी साहब उनको क्या विजन देंगे, क्या आपके हिसाब से मेन चीज आप, मतलब आप देखोगे आप क्या कर सकते हो अब इसके लिए? देखिए, फॉर द मोमेंट मैं, एज आई सेड इन द लास्ट कन्वेंशन ऑफ माय पॉलिटिकल पार्टी, देखिए एक अकेला बंदा कुछ नहीं कर सकता, यू एग्री कि मैं अकेला कुछ नहीं कर सकता हूँ, आप अकेले कुछ नहीं कर सकते. इट हैज टू बी एन ऑर्गेनाइज्ड एफर्ट टू स्ट्रगल फॉर योर राइट्स, एंड दैट्स व्हाई आई टोल्ड माय पार्टी, व्हाट बेटर देन योर आवर ओन organization if we realize that we need to take this responsibility. Is party ne ye kaam kiya hua hai, logon ko umeed hai is party se, naraaz bhi hai, bura bhala bhi bolte hai, wo isliye bolte hai kyunki expectations bhi inhi se thi aur wo expectations shayad puri nahi hui. Chaliye, jo humse galtiyan hui wo hui, magar is waqt jo hai na, hame ek dusre ki zarurat hai. तो इसलिए मैं चाहता हूं, नॉट एज एन ऑर्गेनाइजेशन, एज अ रैलिंग फोर्स, ये ऑर्गेनाइजेशन जो है ये रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाए. आई विल ट्राई माई बेस्ट, मैं जब तक कर सकता हूं मैं कोशिश करूंगा कि ये तहरीक जो है, ये ऑर्गेनाइजेशन जो है, रीडेवलप करे खुद को फिर से उस तहरीक के हिसाब से जिसकी जरूरत है इस वक्त लोगों को. If a day comes, I'm completely, disappointed. God forbid. If a day comes, I'm completely disappointed. I will decide that day. But इस वक्त मैं कोशिश कर रहा हूँ. You will agree क्यों? मैं अकेले कुछ नहीं करना चाहता. अभी आप national conference पे रहेंगे? मैं कोशिश कर रहा हूँ कि party है इसमें इतने efforts invest किए हैं, इतने साल invest किए हैं. इतने साल गुजारे हैं, एंड वन थिंग इज देयर, इट्स अ कार्डर बेस्ड पार्टी, इट इज अ पार्टी टू विच द पीपल ऑफ जम्मू एंड कश्मीर आइडेंटिफाई. तो मैं चाहूंगा कि हम अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझे.
You can call me a person who is trying to knock the door. I will try to knock the door until I'm, if in case, until I'm disappointed or I get the final answer. उस वक्त मैं कोई कॉल लूंगा, बट इस वक्त आप मुझसे एग्री करेंगे कि अकेले कोई कुछ नहीं कर सकता. बिल्कुल सही बात. मैं अकेले कुछ नहीं कर सकता. राइट. और आई डू नॉट बिलीव इन डिविजन. देखिए, एक पार्टी बनाना, वो पार्टी बनाना, ये पार्टी बनाना, इसमें से बंदे निकालना, उसमें से बंदे निकालना, यू एग्री विद मी, इसी ने जम्मू कश्मीर के हाल को इतना खराब किया जो हम आज देख रहे हैं. क्योंकि हमें इतना डिविजन हुआ कि हम एक दूसरे से लड़ते लड़ते देख ही नहीं पाए कि हमारे खिलाफ क्या हो रहा है, और बाहर से आने वाले हमले को हम रोक ही नहीं पाए. तो आई डू नॉट बिलीव इन डिवाइडिंग द फोर्सेस. आई डू नॉट बिलीव इन डिवाइडिंग द पीपल ऑफ जम्मू कश्मीर. आई वांट वी ऑल ऑफ अस टू ऑर्गेनाइज अ यूनाइटेड एंड आई मीन कंबाइंड एफर्ट टू स्ट्रगल फॉर आवर राइट्स. थैंक यू सो मच सर. इट्स लाइक एन आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने इतना वक्त दिया. अच्छी मीनिंगफुल एंड हेल्दी डायलॉग थी. हम चाहेंगे कि फिर से एक बार आपके पास आए और इस कन्वर्सेशन को आगे ले. इंशाल्लाह आने वाले वक्त को लेकर मैं आपसे फिर से मिलूंगा और एक नए टॉपिक के साथ, इसी टॉपिक को लेकर या नए टॉपिक को लेकर मैं आपसे बिल्कुल एक बार जरूर मिलूंगा. मेरी चैनल आपका बहुत बहुत शुक्रिया करेगी. बहुत बहुत शुक्रिया आपने इतना वक्त दिया. और अल्लाह स्टे सेफ एंड स्टे हेल्दी. बहुत बहुत शुक्रिया आदिल, थैंक्स फॉर हैविंग मी. और आपको भी मैं कहूंगा कि आप भी प्रोटोकॉल्स का पूरा एहतियात रखे, ख्याल रखे. और आपके जरिए देखने वाले दोस्तों को से भी गुजारिश करूंगा कि इस बहुत जो तेजी से बढ़ रहा है ये पैंडेमिक, इसमें प्लीज अपना ख्याल रखे और अपने साथ साथ अपने घर वालों का भी ख्याल रखे. बहुत बहुत शुक्रिया. थैंक यू.